हेलो फ्रेंड्स, टेक्नो ब्रदर चैनल में आपका वेलकम है। हम लोग इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं कि सोनी भेजा को 15 में रैन इफेक्ट कैसे सेट करेंगे। देखिए, इस तरह का हमें सेट करना है। देख रहे हैं कि बारिश हो रही है। इस तरह का हम लोग रैन इफेक्ट कैसे सेट करते हैं किसी भी वीडियो में। तो हम लोग डेस्कटॉप की तरफ चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैंने एक वीडियो लिया प्लस एक रेन का साउंड लिया। उस पर हम एक ट्रैक चूज करते हैं, वीडियो ट्रैक ओपन किया। ओपन करने के बाद मैं जाता हूँ नॉइस स्ट्रक्चर पर। नॉइस स्ट्रक्चर पर जाकर यहाँ से बहुत स्ट्रक्चर दिए हुए हैं, यहाँ से जो चूज करना है मैं यहाँ चूज करता हूँ स्टेरियो स्काई। स्टेरियो स्काई को यहाँ चूज किया, यहाँ पर इसको क्लोज किया। इसको वीडियो के लेवल में एडजस्ट कर लेता हूँ। एडजस्ट करने के बाद मैं जा रहा हूँ इस जनरेटेड मीडिया पर। यहाँ देखिए, यहाँ मार्बल हैवी ग्रेन, द 5 नंबर ऑफ लेयर्स 5.000। यहाँ कलर, फर्स्ट कलर को हम लोग चूज करते हैं, इसको वाइट कर लेते हैं। वाइट किए, उसके बाद कलर सेकंड को लेते हैं और इसको हम लोग ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं। देखिए, पूरी तरह ट्रांसपेरेंट हो गया। इसको क्लोज किए। अब फ्रीक्वेंसी में जाते हैं। फ्रीक्वेंसी में जाकर तो भी क्लोज कर दिए। फ्रीक्वेंसी पर गए, फ्रीक्वेंसी पर जाकर इसको हम लोग फुल किए और इसको थोड़ा सा एडजस्ट किए। एडजस्ट कर लिए, इसको भी फ्रीक्वेंसी को भी बंद कर दिए। फ्रीक्वेंसी बंद करने के बाद हम लोग जाते हैं ऑफसेट पर। ऑफसेट पर जाते हैं तो इसको हम लोग फुल कर दिए। फुल हो गया। उसके बाद क्या करते हैं, ये जो प्रोग्रेस इन डिग्री है इस पर क्लिक किए। क्लिक करने के बाद इसको हम लोग एडजस्ट करते हैं। इसको लॉक, देखिए ये हुआ। इसको किए करने के बाद यहाँ हम लोग कुछ सेटिंग करते हैं प्रोग्रेस इन डिग्री में। थोड़ा सा 2.7, हाँ 0.408 कर देते हैं। इसको बंद करते हैं, क्लोज किए। उसके बाद इसको हम लोग चेक करते हैं। यहाँ पूरी तरह देखिए हल्का चेंज हो रहा है। इसको जब हम लोग वीडियो रेंडर करेंगे तो उसमें क्लियर हो जाएगा। रेंडर करके भी हम लोग देख लेते हैं इसको। यहाँ तक का वीडियो है जिसमें हम लोग पूरे रेंडर करना होगा। रेंडर करते हैं। फाइल में गए, फाइल में रेंडर एज पर क्लिक किया। अगर रेंडरिंग देखना है तो आप मेरा जो फर्स्ट वाले का वीडियो है उसको आप देख लेंगे, कैसे मैं रेंडरिंग के लिए सेटिंग किया। सेट किया, यहाँ लिखा रैन
ये रेंडर हो रहा है। जब रेंडर एंड पर आएगा तो हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए 97, 98, 99, 100, 6 मिनट 13-14 सेकंड का टाइम था। 6 मिनट 15 सेकंड में ये कंप्लीट हुआ। इसको फोल्डर को ओपन करते हैं हम लोग। फोल्डर को ओपन करके हम लोग चेक करते हैं। देखिए इस तरह सेट हो गया। किसी भी वीडियो में हम लोग इस तरह इसको हम लोग एडजस्ट करते हैं। ये लोग आप लोग जान गए होंगे। अगर कोई इस तरह का प्रॉब्लम होती है सेटिंग में या एडजस्टमेंट करने में तो आप लोग कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करें ताकि मैं आपको हेल्प कर सकूं। और इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। सो आप प्लीज़ मेहरबानी करके इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन समय समय पर मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।